आपने क्या कराना है? तरपाल पैराशूट वाली या कपड़े वाली? आपके पास माशाल्लाह कितनी तरपालें हैं? 2। उस दिन तो मैंने देखा 7 तरपालें थी। वो शापर थे 7। ठीक है, ये बावल नगर से लाए शापर। ठीक हो गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज बादल भाई आए हैं तरपाल वाले। ठीक है बादल भाई, बात सुने ना जी जी। ये अभी आपने उसका नाप लिया है बुरखे का? जी जी, बुरखे का नाप लिया है। मतलब ये पैराशूट का बुरखा आप लगाने लगे हैं? जी जी। बारिशें हैं असल में, मौसम जो है सोन का मौसम है, काफ़ी बारिशें हो रही हैं। सावन का मौसम है तो काफ़ी बारिशें हो रही हैं। जी जी। ठीक है, और ये हम लेकर आए हैं तरपाल। ठीक है, देख सकते हैं आप, आपको दिखाते हैं तरपाल भी। ठीक है, अभी इसका ये बुरखा आगे से हम नया लगाने लगे हैं। ये बादल भैया अभी नाप लेके आए केबन का। केबन ख़ास तक ये जो फटा गाड़ी होती है, सीमेंट वाली फर्श गाड़ी, इनका लोहे का केबन होता है, क्योंकि लकड़ी वाला केबन कामयाब नहीं है। ठीक है, क्योंकि कश्मीर जाती हैं गाड़ियाँ, लोकल चलती हैं, उसकी वजह से लकड़ी वाला केबन जो है ना वो काफ़ी जो है ना ज़ख्मी होकर ख़राब हो जाता है। लोहे वाला केबन बने हुए हैं और इसके लिए हम बुरखा ये बना रहे हैं। अभी इन्होंने नाप शाप लिया है। और वीडियो मुकम्मल देखें। जो भाई चैनल पर नए वो लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल बटन को लाजमी दबाइएगा, क्योंकि आपको हमारी इस तरह की नई नई वीडियो मिल सकें। ठीक है, ये देख सकते हैं। ये बादल भाई आ गए हैं। ये इन्होंने तरपाल को वो सामने आपके सामने पड़ी हुई है, देख सकते हैं। इन्होंने पीस डाला है। ये पैराशूट वाली तरपाल है। इस टाइम ये पैराशूट वाली अच्छे वाली जो तरपाल है 17 से 18,000 रुपये की है। और कपड़े वाली बादल भाई कितनी की आ रही है? वो आज सिंगल गाड़ी की सिंगल गाड़ी की कम अज़ कम आ रही है जी 45-46 हज़ार रुपये की। 45। तो 10 व्हीलर की 10 व्हीलर की 60 तक पहुँच गई है। 60 तक पहुँच गई है। ठीक है, जी। तो ये पैराशूट कितने वाली आ रही है? अच्छे वाली पैराशूट जो है अच्छे वाली 22,000 में आ रही है। 22,000 में आ रही है। अभी आप इसी को बुरखा लगाएंगे? जी, इसी के ऊपर। अब ये इसको बुरखा लगा रहे हैं। और दूसरे ड्राइवर भाई हैं जो वो खाना खाने गए हुए हैं, उन्होंने कलेजी शही बनवाई है और अभी खाना खाने लगे हैं। हम भी जा रहे हैं, खाना खा के इंशाल्लाह वापस आएंगे। तो ये एक और भाई आए हैं। भाई ये गाड़ी चलाते हैं, 10 व्हीलर गाड़ी है, रनोई चलते हैं, अबटबार रनोई, और ये लोकल चलते हैं। ठीक है, इन्होंने भी तरपाल का काम कराना है। अभी इनसे पूछने आए हैं भाई आप फ्री हैं, फारिग हैं, हमको भी तरपाल का काम थोड़ा सा कर दें। ठीक है भाई, आपने क्या कराना है? तरपाल पैराशूट वाली या कपड़े वाली? आपके पास माशाल्लाह कितनी तरपालें हैं? 2। उस दिन तो मैंने देखा 7 तरपालें थी। वो शापर थे 7। ठीक है, ये बावल नगर से लाए शापर। ठीक हो गया। ये एहसन भाई आगे, इनसे पूछते हैं आपने क्या क्या बनाया। एहसन भाई कलेजी बनाइए आज आपने, हैं कलेजी बनाइए। ठीक हो गया। अभी ये होटल पे हम आ गए हैं। ये हमारे भाई बैठे हुए हैं, शबनम भाई। ठीक है, देख सकते हैं सामने क्या क्या बनाया आज आपने। वो सब बैठे हुए हैं, ड्राइवर भाई अभी खाना खाने लगे हैं। एहसन भाई माशाल्लाह तैयार हो गए हैं। असली सीमेंट एसी हुआ में होटल है। जो भी जब भी इधर आएँ, ठीक है, इस होटल पे आएँ, खाना खाएँ सब भाई। ठीक है, अभी खाना चाना खा के सब ये धो रहे हैं हाथ। खाना चाना खा के तो फिर जो है ये काम करना है हमें। ये उस्ताद बैठे हुए हैं पीछे। ठीक है, ये अदील भाई बैठे हुए हैं और ये बिलास साहब बैठे हुए हैं, जिन्होंने अभी खाना खाया। अभी माशाल्लाह दूध पत्ती इन्होंने पी है। ठीक है, 2 मिनट बाद फिर आएंगे, कहेंगे पानी दें, दूध पत्ती दें। आप जाएँ क्लच वाशलें डालें गाड़ी की। ठीक है, ठीक है। तो ये भाई अभी ड्राइवर भाई खाना खा रहे हैं और काफ़ी परदेसी भाई हैं। ठीक है, अभी इनका इंशाल्लाह सफ़र है गिलगित, स्कर्दू, कुपवाई, जसीन, ताउस, पंडो। ठीक है, तो इंशाल्लाह इनकी तैयारी हो गई है।